आपके अंदर दम है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद संतरा निकलेगा या केक? जिनको लगता है कि संतरा निकलेगा वो माँ लिखकर लाइक करें, और जिनको लगता है केक वे पापा लिखकर सब्सक्राइब करें। चलो अब कट करते हैं। मैं वादा करती हूँ, जो भी इस परीक्षा में पास होना चाहता है मैं उसे पास करा दूंगी। मगर मेरे प्यारे बेटे, मेरा भी एक छोटा सा काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इसे 5 सच्चे दोस्तों के साथ शेयर करना। जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। अरे इसके अंदर तो केक निकला।